हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। और आज का मेरा ब्लॉग रहेगा। आज मैं वैसे ही चोरला राइड पर निकल रहा हूँ। ओके, राइड के लिए जा रहा हूँ मैं। और थोड़ा कुछ आप मैं मेरा बाइक का बारे में बताना चाहता हूँ आप लोग को। सो राइड के लिए जाऊँगा नज़दीकी, बाद में मैं आप लोग को बताऊँगा गाइस। चलो बाय बाय, सी यू गाइस। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज भी मेरा नाइट शिफ्ट है, इसलिए मैं ब्लॉग डाल रहा हूँ आज का। ओके, नहीं तो बहुत बोर होता है यार घर में बैठ बैठ कर। तो थोड़ा मेरा रोड का अंडा वायरिंग चालू है। थोड़ा नहीं, बहुत ही मतलब रोड तो ख़राब किया है। मिलता हूँ मैं बाद। और आज राइड करने के लिए निकल रहा हूँ मैं लगा। ओके, चलो मिलते हैं गाइस। फाइनली हम लोग अभी चोरला घाट पर पहुँच गए। ओके, बीच में एक होटल ढूंढ रहे हैं होटल आके उसके बाद में बाइक का बारे में भी बताऊँगा क्या क्या मॉडिफिकेशन किया है लॉन्ग टूर के लिए। अभी अभी हम लोग भाजी और पाव खाया अभी। ओके, हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं पहुंच गया ऑलरेडी चोरला घाट पर गाइस। ओके, और हम लोग ब्रेकफास्ट भी किया। अभी ब्रेकफास्ट करके हम लोग ओपन प्लेस पर आए हैं। ओके, देखो प्लेस, ये देखो मेरा बाइक, कविश का बाइक, और ये देखो मेरा बाइक। और मैं आप लोग को बोलूँगा आज का मेरा ब्लॉग रहेगा, मैं क्या क्या मॉडिफाइड किया हूँ मेरा बाइक का बारे में मैं बताऊँगा आज का। और क्या क्या एक्स्ट्रा चीज़ भी डाला हूँ मैंने, एक्स्ट्रा पीस भी डाला, वो भी बताऊँगा इस गाइस आप लोगों को। और लॉन्ग टूर के लिए क्या क्या चाहिए वो भी बताऊँगा। ओके, हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं बात करने वाला हूँ मेरा बाइक के बारे में, और मैं अपग्रेडेशन किया हूँ बाइक मेरा। सो आप लोग को भी बताऊंगा, क्योंकि कभी भी लॉन्ग रूट के लिए जाएगा आप लोग तो ये मेन चीज़ें ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है। ओके, मैं बताता हूँ। देखो गाइस, मेन पहला तो ज़्यादा इम्पोर्टेंट है वो तो मोबाइल होल्डर है, क्योंकि आप लोग को कभी भी लोकेशन पर जाएगा तो आप लोग देख सकते हैं मोबाइल अटैच करके। ओके, और एक बहुत ही ज़रूरी मतलब लीवर, ये देखो गाइस, कार्बन लीवर डाला है मैंने, कार्बन लीवर। और नेक्स्ट मतलब कार्बन लीवर डाला क्योंकि वो कभी भी तुम्हारा बाइक गिरा ना नीचे, सो आप लोग का लीवर रहता है ना, वो टूटेगा नहीं कभी भी। ये देखो, कभी भी टूटेगा नहीं भाई। सो इसलिए वो भी सेफ्टी मैंने डाला है। अभी 1 वीक होएगा वो भी डाल के। और एक नेक्स्ट स्टेप मैंने डाला है, एलईडी स्ट्रिप चेंज किया गया। देखो अंदर का एलईडी, क्योंकि रात को अच्छा लगता है ये, और लाइट भी अच्छा फोकस पड़ता है, क्योंकि हाईवे पर ज़्यादा से ज़्यादा हाईवे पर बहुत यूज़ होता है गाइस, हाईवे पर और कोई घाट पर। ओके, और नेक्स्ट मैंने चेंज किया मेरा टायर साइज़। टायर तो मैंने डाला हूँ, देखो आप लोग देख सकते हैं, अपोलो टायर। और ये टायर है रेडियल टायर 110/70 Z और 17 रेडियल्स और 17 साइज़ का। और ये देखो गाइस, मेरा टेपिंग भी चेंज किया ऊपर से, पूरा ही डिफरेंट बना दिया। ओनली 1 पीस इन गोवा वैसा बनाया मैंने गाइस। देखो गोप्रो का, और द राहुल बाइकर। और एक बहुत ही चीज़ इम्पोर्टेंट है गाइस, टैंक पैड। आप लोगों को ये टैंक पैड ना, कभी भी आप लोग का फ्रंट बैग रखेगा आप लोग तो स्क्रैचलेस होना चाहिए वो तो। सो ये भी बहुत ज़रूरी है। ये तो अमेज़न से मंगाया मैंने, और आप लोग को भी लिंक शेयर कर दूँगा गाइस। ओके, और एक चीज़ देखो, बैक ब्रास चेन। ये बैक ब्रास चेन है ना,
एक गोल्ड की तरह आता है, रोल ऑन कंपनी का। ये देखो गाइस, ये आता है रोल ऑन कंपनी का। और ये भी रोल ऑन कंपनी का, ये भी बहुत इम्पोर्टेंट है गाइस, क्योंकि आपका बाइक का इंजन में अच्छा रखेगा। और आपका बाइक का इंजन मीन्स बहुत ही अच्छा चलेगा लॉन्ग टर्म के लिए। ओके। और मैंने टायर भी पहला MRF का आता था, वो भी बैक टायर भी मैंने चेंज किया। देखो नया ही डाला हूँ। ये देखो अभी तक लाइन ऐसा ही है, ग्रीन कलर का अपोलो साइज। और ये तो मैंने सिर्फ ऐसा स्टाइल के की गया गाइस। देखो बैक लाइट फिल्मिंग किया है उसका डार्क। और लास्ट में बताने वाला हूँ गाइस मेरा एग्जॉस्ट के बारे में। देख सकते हैं आप 200 को नाता ही नहीं एग्जॉस्ट। एक्चुअली बोले तो 200 BX6 का मॉडल वो एग्जॉस्ट आता ही नहीं, वो सिर्फ इतना तक रहता है गाइस। उसको बाद में मैंने एक्सटेंड करके ये डाला। ये पड़ता है गाइस 8,500 वैसा पड़ता है यही एग्जॉस्ट। ओके। और टेपिंग वीपिंग मैंने सब DRL भी सब मैं इधर ही किया हूँ। मापसा मेरा घर के सामने ही उधर ही है। सो ये भी थोड़ा अच्छा लुक देने के लिए किया हूँ गाइस। ओके। और कुछ नहीं गाइस, इतना ही है। और आप लोग को कैसा लगा मेरा ब्लॉग वो भी बताओ गाइस मेरा। और मेरा वीडियो भी लाइक करो और शेयर करो गाइस, और कमेंट भी करो गाइस। और बाकी का देख लो आप लुक मेरा बाइक का बारे में। ये भी चेंज ही है गाइस, ये चेसी का ये भी स्टिकर ही है। इसको बोलते हैं स्कल कैंडी स्टिकर बोलते हैं गाइस। वो देखो चलो गाइस, बाय बाय, सी यू। और वीडियो लाइक करो और शेयर करो। और ऐसा ही बनाऊंगा मैं वीडियो डिफरेंट और जगह भी मैं एक्सप्लोर कर दूंगा गाइस। ओके चलो गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.